गाइस ये है कड़कनाथ मुर्गा, इसे काली मासी भी कहते हैं। लोग इसे खाने के लिए यूज करते हैं, मीट के लिए। और इसके जो एग्स होते हैं वो बिल्कुल ब्लैक होते हैं, ब्लैक कलर के एग्स। ओ वो लाल चोंच वाला कितना सुंदर है, कितना क्यूट है, सो क्यूट। ओ यार ये देखो कितना बिग है, कितना बड़ा है। ओ माय गॉड।